छींकते वक्त क्यों बंद हो जाती हैं आंखें? आइए जानते हैं इसका क्या कारण होता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हेल्थ एंड फिटनेस मंत्रा में, जिसमें हम हेल्थ और फिटनेस से जुड़ी महत्वपूर्ण और रोचक जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। जो जानकारी आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में हम सभी के लिए बेहद जरूरी है। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि छींकते वक्त हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? दरअसल सांस लेने पर अगर कोई धूल का कण नाक में फंस जाए तो उसे बाहर निकालने के लिए छींक आती है। अगर कोई बड़ा धूल का कण फंस जाता है तो मस्तिष्क फेफड़ों में ज्यादा हवा भरने का संदेश भेजता है और इस दौरान पलकें झपकती हैं। पलकें झपकने के लिए ट्राइजेमिनल नसें जिम्मेदार होती हैं। ये नस चेहरे, आंख, मुंह, नाक और जबड़े को नियंत्रित करती है। छींक आने पर मस्तिष्क हर तरह का अवरोध हटाने का निर्देश देता है, जो इस नर्व को भी मिलता है और इसी वजह से आंखें बंद हो जाती हैं। दोस्तों, इस पर रिसर्च भी की गई, जिसके अनुसार आंखें और नाक क्रेनियल नर्व से जुड़े होते हैं। छींक आते ही फेफड़े तेजी से हवा बाहर फेंकते हैं। इस समय मस्तिष्क पलकों की नर्व्स को खींचने का सिग्नल देता है और आंखें बंद हो जाती हैं। दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताएं। अगर आप हमारे वीडियो से संबंधित कोई राय या सुझाव देना चाहते हैं या आपका कोई सवाल है तो हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखें और हमसे पूछ सकते हैं। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल हेल्थ एंड फिटनेस मंत्रा में और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट हेल्थ और फिटनेस से जुड़े वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।